अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बना रहे हैं मिक्स सब्जी आलू मटर गाजर जिस तरह रेस्टोरेंट में ये सब्ज़ी बनाई जाती है आज हम बिल्कुल उसी तरीके से बनाएंगे रेस्टोरेंट में जो खाना बनाया जाता है उसे बनाना बहुत मुश्किल नहीं है चंद तरीके आप अपनाएंगे आप उसी तरह का खाना अपने घर पर आसानी से बना लेंगे स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो करिएगा आपकी सब्ज़ी बनकर बहुत ही मज़ेदार तैयार होगी और सबको बेहद पसंद आएगी और ये देखने में और खाने में बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी होगी चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए आलू लिए हैं मैंने 500 ग्राम अच्छे तरीके से मैंने इनको वॉश कर लिया है और इनका छिलका उतार लिया है सबसे पहले हम इसके स्लाइस कर लेंगे इस तरीके से आपने रख के इसके स्लाइस करने हैं जैसे घर पर चिप्स बनाते हैं आप बहुत ज़्यादा आपने इसको पतला नहीं काटना है इतना मोटा रखिएगा फिर इस तरह से लंबाई के रुख में रख कर इसे काट लीजिएगा और इस तरीके से इसके स्लाइस कर लिएगा बहुत ज़्यादा छोटे स्लाइस मत करिएगा ये देखें इस तरह से ये चोरस शेप में आ जाए सारे आलू इसी तरीके से काट लीजिएगा ये देखें सारे आलू कट गए हैं मैं आपको दिखा देती हूँ सारे चोरस शेप में हैं गाजर ली है मैंने ढाई सौ ग्राम अच्छे तरीके से इसे वॉश करके मैंने इसका छिलका उतार लिया है इसको भी हम कट कर लेंगे इस तरीके से दरमियान में कट लगा लीएगा ये देखें दो हिस्से हो गए हैं इसके इसको भी हम दो हिस्सों में कर लेंगे बहुत ज्यादा मोटे स्लाइस आपने इसके नहीं रखने हैं इस तरीके से इसे काट लिएगा ये देखें कितना साइज है इसका इसी तरीके से हम सारी गाजर काट लेंगे इससे इसकी बहुत प्यारी शेप आएगी ये देखें सारी गाजरें कट गई हैं बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखी हैं मैंने छोटे साइज़ में रखी हैं कि आराम से गल जाए अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है सबसे पहले हम इसके नीचे फ्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने इसके नीचे लो रखनी है सारी सब्ज़ी बनाते हुए आपने इसके नीचे फ्लेम हाई नहीं करनी है लो फ्लेम पर ही सारी सब्जी बनानी है सबसे पहले हम इसके अंदर तेल डाल लेंगे वन थर्ड कप मैंने इसके अंदर कुकिंग ऑयल डाल दिया है हल्का सा हम इसको गर्म कर लेंगे एक चम्मच मैंने इसके अंदर डाल दिया है लहसन का पेस्ट और एक चम्मच ही मैंने इसमें डाल दिया है अदरक का पेस्ट खाने वाला चम्मच डाला है इसे हल्का सा हम सौते कर लेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए एक मिनट तक इसको पका लिएगा चम्मच इसमें मुसलसल चलाते रहिएगा ये देखें इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है अब हम इसके अंदर आलू डाल देंगे जो हमने काट कर रखे थे आलू डालने के बाद दो से तीन मिनट तक आलूओं को पका लीजिएगा चम्मच इसमें मुसलसल चलाते रहिएगा थोड़ी देर में ही आलूओं का कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें वीडियो को लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें और बेल आइकन के बटन को दबा दिया करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले ये तीन मिनट गुजर चुके हैं ये देखें आलूओं का कलर कितना चेंज हो गया है और आलू हमारे फ्राई हो गए हैं अब हम इसके अंदर दही डाल देंगे वन फोर्थ कप लिया है मैंने दही का दही डालते हुए आंच हल्की कर दिएगा वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें डाला है हल्दी पाउडर वन टी स्पून मैंने इसमें डाला है सुरख लाल मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें डाला है नमक नमक अब अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं जितना मैंने नमक डाला है इतना नमक भी काफ़ी रहेगा वन फोर टी स्पून मैंने इसमें डाला है ज़ीरा पाउडर सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे आलू मैंने इसलिए शुरू में फ्राई कर लिए थे दही डालने के बाद ये आराम से गल जाएंगे दही अगर हम पहले डाल देते तो आलू गलने में टाइम लेते और इस तरह फ्राई आलू की खुशबू आएगी इसमें गाजर जो काट कर रखी थी हमने वो इसमें डाल दी है एक कप छिले हुए मटर का मैंने इसमें डाल दिया है सारी सब्ज़ी को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर चम्मच आपने इसमें थोड़ी थोड़ी देर के बाद चलाते रहना है तीन हरी मिर्चें काट कर मैंने इसके अंदर डाल दी हैं हरी मिर्ची डालने से इसका जायका बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा और एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू आएगी इसके अंदर से सारी सब्जी अच्छे तरीके से मिक्स हो गई है अब मैं इसको कवर कर दूंगी पाँच मिनट के लिए कवर करने के बाद आपने इसकी फ़्लेम बिल्कुल हल्की कर देनी है दम वाली आंच पर आपने इसको पकाना है तेज़ आंच पर नहीं पकाना है ये पांच मिनट गुजर चुके हैं इसका कवर हटा देंगे हम इसके अंदर चम्मच चला देंगे ये देखें सब्ज़ी ने अपना पानी छोड़ दिया है इसके अंदर एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं डलेगा इसी पानी के अंदर ये सारी सब्ज़ी गल जाएगी अच्छी तरीके से चम्मच हम इसके अंदर चला देंगे कि सारी सब्ज़ी मिक्स हो जाए आपने इसको इसी तरीके से कवर करके पकाना है और चम्मच थोड़ी थोड़ी देर बाद चलाते रहना है थोड़ी देर में ही आपकी सब्ज़ी गल जाएगी ये देखें पंद्रह मिनट गुजर चुके हैं सब्ज़ी को पकते हुए सारा पानी इसका ड्राई हो गया है ऑयल अलग हो गया है आलू भी गल गए हैं सब्जी बिल्कुल रेडी है हम इसके नीचे फ्लेम बंद कर देंगे और इसे डिश आउट करेंगे सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है जैसे रेस्टोरेंट में बनाई जाती है वैसे ही ये बनकर तैयार हुई है थोड़ी सी हमने इसकी कटिंग डिफरेंट की है और थोड़े से इसमें मसाले ऐड किए हैं ये बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बनकर तैयार हुई है सारी हम निकाल लेते हैं हमारी मज़ेदार सी सब्जी बिल्कुल रेडी है इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा आपकी सब्जी बनकर बेहद मज़ेदार तैयार होगी और सबको बेहद पसंद आएगी कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी